दोस्तों, आपने कई बार ये गाना सुना होगा। तोता मैना की कहानी तो पुरानी हो गई। तोता और मैना को एक दूसरे के साथ दूर का भी वास्ता नहीं है। पता नहीं फिर तोता और मैना की ये प्यार की कहानी किसने लिख डाली। मैं तो नहीं जानता हूँ, लेकिन अगर आप में से कोई जानता है तो कमेंट करके ज़रूर मुझे भी पता देना कि इनकी कहानी, प्यार की कहानी कब शुरू हो गई और कब ख़त्म हो गई।